खौलता हुआ रगों में राणा वे शिवाजी वाला, लहू का उफान कभी चुकने न पाएगा। खौलता हुआ रगों में राणा वे शिवाजी वाला, लहू का उफान कभी चुकने न पाएगा। पन्ना धाय हाड़ा रानी का ये बलिदानी देश, कुर्बानी में कलेजा दुखने न पाएगा। इन माओं को सल्यूट करता हूं जो थोड़ी संख्या में बैठी हैं, लेकिन दोस्तों ये वही माँ हैं जो सीना ठोक करके कह दिया, जिन माओं के बेटे आए तिरंगे में लिपट करके, पत्रकारों ने रोने की वजह पूछी, पत्रकार संघ का कार्यक्रम है तो सीना ठोक कर कहा इसलिए नहीं रोती कि बेटा सरहद पर शहीद हो गया, रोती हैं तो इसलिए रोती हैं दूसरा बेटा नहीं था जिसे सरहद पर भेज पाती। तब इन्हें सल्यूट करता हूं कि खौलता हुआ रगों में राणा वे शिवाजी वाला, लहू का उफान कभी चुकने न पाएगा। पन्ना धाय हाड़ा रानी का ये बलिदानी देश, कुर्बानी में कलेजा दुखने न पाएगा। शेखर सुभाष अशफाक की धरा है यहाँ, क्रांति का प्रवाह कभी चुकने न पाएगा। 125 करोड़ दिलों में लहरता हुआ ये लाडला तिरंगा कभी झुकने न पाएगा। जिंदाबाद डॉक्टर साहब। वाह, बेटे आए तिरंगे में लिपट करके, साथी सैनिक आए बड़े शौर्य पराक्रम के साथ इस मुल्क के बेटे लड़े, कोई गोली दुश्मन की पीठ पर नहीं खाई। मां के चेहरे पर ना शिकन ना आंखों में आंसू, लेकिन माओं ने तिरंगे हटा करके बेटों के शव दिखाई दिए तो बेटों की पीठ पर गोली के निशान दिखाई दिए। दोस्तों ये कैसे निशान हैं जो इस देश की राजनीति को नहीं दिखते, इस देश के आवाम को नहीं दिखते, केवल बलिदानी सैनिकों की माओं को दिखते हैं। मैं प्रणाम करते हुए पढ़ना चाहता हूं उन माओं को जिनके बेटे सरहद पर आज भी खड़े होंगे या आंगन में आए होंगे तिरंगे में लिपट करके, कि प्राण ले हथेली पर बढ़ता चला गया तू, सांस सांस भारती पे अपनी चढ़ाई है। प्राण ले हथेली पर बढ़ता चला गया तू, सांस सांस भारती पे अपनी चढ़ाई है। देश का जो मस्तक झुके ना ऐसा काम किया, दूध ना लजाया मेरी कोख ना लजाई है। देश का जो मस्तक झुके ना ऐसा काम किया, दूध ना लजाया मेरी कोख ना लजाई है। हाथ से तिरंगा नीचे गिरने दिया ना तूने, हाथ से तिरंगा नीचे गिरने दिया ना तूने। शत्रुओं की कोई गोली पीठ पे ना खाई है, पीठ पे निशान फिर कैसे आए गोलियों के, यह बात मेरे लाल समझ ना आई है। और दोस्तों कहीं सैनिक के शब्द में बोलने की शक्ति रही होती तो उसने दिल्ली की बेईमानी का मेरी भाषा में जवाब दिया होता। मैं 48 से लेकर के आज तक तमाम युद्ध विरामों के विरुद्ध क्रुद्ध होकर कविता की 4 पंक्तियां आपकी अदालत में इस मुल्क के बेटों की ओर से रखना चाहता हूं। मैंने इस मुल्क की सच्चाई और कड़वाहट जो शहीदों के परिवारों ने, सैनिकों के परिवारों ने झेली, उसे व्यक्त कर दिया हो तो आपकी भावना मिले। यदि सैनिक का शव बोल पाता तो उसकी भाषा क्या होती कि सिंधु ने दिवाला जल सारा लाल लाल हुआ, शत्रुओं के शोणित की धार वो बहाई थी। सिंधु ने दिवाला जल सारा लाल लाल हुआ, शत्रुओं के शोणित की धार वो बहाई थी। मौत की हमारी जिम्मेदार है हमारी दिल्ली, उनसे तो जीते अपनों से मात खाई थी। मौत की हमारी जिम्मेदार है हमारी दिल्ली, उनसे तो जीते अपनों से मात खाई थी। पीठ पे हमारे ये निशान क्यों हैं गोलियों के, पीठ पे हमारे ये निशान क्यों हैं गोलियों के। जान ले समूचा देश चिट्ठी भिजवाई थी। और मेरी बात आप तक पहुंच जाए तो एक हाथ खामोश ना हो कि पीठ पे हमारे ये निशान क्यों हैं गोलियों के। जान ले समूचा देश चिट्ठी भिजवाई थी। चोटियों पे गाढ़ रहे जब थे तिरंगे हम, चोटियों पे गाढ़ रहे जब थे तिरंगे हम, पीठ पे हमारे गोली दिल्ली ने चलाई थी। कि शौर्य सिंधु का विराट ज्वार थे भगत सिंह, जिसमें फिरंगियों की नाव डूब जानी थी। शौर्य सिंधु का विराट ज्वार थे भगत सिंह, जिसमें फिरंगियों की नाव डूब जानी थी। जिस पे स्वतंत्रता का पावन प्रसून खिला, पंचनद की वो वंश बेल बलिदानी थी। देशभक्त तालियां रोक करके रखो और बजाना तो फिर ऐसी बजाना जो अभी तक कभी सम्मेलन में ना बजी हो। मैं रद्दा की कर्मस्थली पर खड़ा हूं, जन्मस्थली पर खड़ा हूं, जिन्होंने सदा देश की वंदना की, ये मुझे सूचित हो जाए कि शौर्य सिंधु का विराट ज्वार थे भगत सिंह, जिसमें फिरंगियों की नाव डूब जानी थी। जिस पे स्वतंत्रता का पावन प्रसून खिला, पंचनद की वो वंश बेल बलिदानी थी। देशभक्ति का जुनून मिला जिसे लोरियों में, सिंघनी का दूध पिए शेर की रवानी थी। रंग दे बसंती चोला गा के फंदा चूम लिया, फांसी वाला जिसने वो धन्य जवानी थी। छोटी सी उम्र में ही कर गई बड़े काम,
ध्रुव नचिकेता प्रहलाद जैसी जिंदगी, जन्म से नगण्य किंतु कर्म से प्रणम्य बनी शबरी जटायु व निषाद जैसी जिंदगी। डायर के सीने में उतार गोली यूधम से, डायर के सीने में उतार गोली यूधम से, सीना तान के जियो फौलाद जैसी जिंदगी। जीते जी फिरंगी सरकार जिसे छू न सकी, जीते जी फिरंगी सरकार जिसे छू न सकी, धन्य चंद्रशेखर आजाद जैसी जिंदगी। कि शत्रु आए शक्ति के गुमान से भरे हुए जो सीमाओं पे दंभून का निचोड़ दिया है, भारतीय सैनिकों ने तोप से अड़ा के सीने मौत के दहानों का भी मुंह मोड़ दिया है। शत्रुओं के मस्तकों को मुठ, तालियां रोक करके रखो, चौथी पंक्ति पढ़ो तो मुझे सूचित लगे कि भले ही राजनीति जरूर भटक गई हो, लेकिन इस मुल्क के आवाम में इस देश के शहीद आज भी छपे हैं। आकाश भर तालियां बजा करके अब्दुल हमीद जहां हो, जन्नत में उनकी मां जहां हो, उन्हें सूचित हो जाए श्रद्धेय माखनलाल चतुर्वेदी जी की जमीन पर कोई देशभक्ति का अनुष्ठान, कविता का अनुष्ठान चल रहा है। कि शत्रु आए शक्ति के गुमान से भरे हुए जो सीमाओं पे दंभून का निचोड़ दिया है, भारतीय सैनिकों ने तोप से अड़ा के सीने मौत के दहानों का भी मुंह मोड़ दिया है। शत्रुओं के मस्तकों को मुट्ठियों में भींच भींच कच्ची मिट्टी के घड़ों के जैसा फोड़ दिया है। अम्मा तेरे लाडले ने प्राण छोड़ने से पहले, अम्मा तेरे लाडले ने प्राण छोड़ने से पहले शत्रुओं का आखिरी भी टैंक तोड़ दिया है। हमसे लगातार जुड़े रहने के लिए पेज को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।